व्यूअर्स, मैं हूं टेक्निकल इरफान। आज आपके लिए लाया हूं, ये देखें, सुपर एशिया का एयर कूलर है। तो उसको हमने खोल के देखा है इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। ये देखें इसका मटेरियल, और ये इसका कार्ड है जो बड़ा करके बनाया है। बहुत अच्छा कार्ड है। ये देखें, इसमें आईसियाँ वगैरह और ट्रांजिस्टर वगैरह सब बिल्कुल हेवी लगा हुआ है। इसके कनेक्शन भी देखें, ये इसके कनेक्शन हैं। और सर्किट की बात की जाए तो बहुत अच्छा है। और ये इसकी प्लेटें, ये इसकी मोटर है, मोटर भी इसकी हैवी बनाई है। तो ये चलने में भी बहुत अच्छा है, हवा भी बहुत अच्छा देता है। सुपर एशिया का अच्छा एयर कूलर है। तो इसकी चादर वगैरह भी अच्छी है। तो मैंने कहा चलो आपको इन्फॉर्मेशन दे दें, ये अच्छी चीज़ है। रेट का कुछ कंफर्म नहीं है। रेट तकरीबन मेरे ख्याल में 20-22 हज़ार से ऊपर का ही है। ये इसका इंडिकेशन